आज मैं लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी चिकन करी की रेसिपी। ये रेसिपी को मैंने नॉर्मल घर के मसालों के साथ बनाया है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने मसाला पेस्ट बनाने के लिए यहाँ पर प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, काली मिर्च और थोड़े से जीरे लिए हैं और साथ में मैं यहाँ 500 ग्राम चिकन ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने जो ये प्याज वगैरह लिया है, लहसुन वगैरह, इसका हम पेस्ट बना लेंगे, तो इसका मैं बारीक पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो चलिए अब हम इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बनाना। तो यहाँ पर मैं गैस पर एक कुकर रख रही हूँ। कुकर के गर्म होते ही मैं इसमें 4 से 5 चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। और साथ में मैंने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले डाले हैं। खड़े मसालों में मैंने छोटी दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और एक चक्री का फूल लिया है। तो अब मैं यहाँ पे जो मसाला पेस्ट हमने तैयार किया था वो डाल रही हूँ। तो पहले मैं थोड़ा सा डालूँगी और फिर बाद में मैं बाकी का सारा डाल करके इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब मैं सूखा मसाला डालूंगी। तो यहाँ पर मैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पे मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। धनिया पाउडर हमें ज़्यादा नहीं डालना है इसमें। तो इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूंगी। तो यहाँ पर मैं स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी मसालों में। आप चाहे तो इसमें एक टमाटर भी ले सकते हैं बारीक कटा हुआ। तो यहाँ पर ये मिक्स हो चुका है। तो अभी मैं इसमें चिकन डाल देती हूँ और चिकन डाल करके हमें इसे करीब 5 से 7 मिनट तक भूनना है। तो यहाँ पर मैं चिकन को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे थोड़ी देर के लिए भून लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इसे ऐसे ही हमें चलाते हुए भून लेना है 5 से 7 मिनट तक। आप चाहे तो यहाँ पर इसे ढक्कन बंद करके भी भून सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे बीच बीच में चलाते हुए थोड़ी देर के लिए भून लेती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मसालों में से तेल आना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसे और भूनूंगी। इसे भूनते वक्त आप गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ। यहाँ पर हमारा चिकन और मसाला अच्छे से भून चुका है। तो अभी मैं इसमें पानी डालूँगी। तो यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो मैं छोटे वाले गिलास से 1 गिलास पानी इसमें डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं इन सबको अच्छे से चलाते हुए एक बार मिक्स कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो यहाँ पर मैं 1 बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अभी हम इसका ढक्कन बंद करेंगे और इसे मीडियम हाई फ्लेम पे 2 सीटी हमें लगाना है। तो 2 सीटी से ज़्यादा ना लगाएं। तो यहाँ पर मैं इसमें 2 सीटी आने दूंगी। 2 सीटी आने के बाद हम इसका फ्लेम जो है बिल्कुल लो कर देंगे और इसे 2 से 4 मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें 2 सीटी आ चुकी है। तो अभी मैं इसमें गैस का फ्लेम बिल्कुल ही कम कर दूंगी। तो थोड़ी देर बाद यहाँ पर मैं गैस बंद कर देती हूँ। ये 2 से 4 मिनट तक पक चुका है। कुछ देर के बाद जब इसका गैस रिलीज हो चुका है तब मैं इसका ढक्कन हटाकर देख लेती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो चिकन है वो अच्छे से पक चुका है और ये बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा है देखने में भी, और इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो आप एक बार इस तरह से चिकन करी ज़रूर बनाएं। ये बहुत झटपट भी बन जाती है और इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल ढाबे वाले चिकन करी से भी अच्छी बनती है। तो आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट इसी तरह की मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक आप इस रेसिपी को बनाकर इसको एंजॉय करें।